teachers who are here. Honorable ma'am is here, honorable sir is here, and ma'am of course, and Pema ma'am. So we all welcome you here on the auspicious occasion of Independence Day. And we begin with the itinerary has been sent to all of you. And we begin with honorable chairperson ma'am hosting the flag, and then we proceed as given to you. All right? Can everybody see us? Just do it like this if you can see us. Hand raise kariye. Awaaz aa rahi hai na aap logo ko? Okay, yes, so we begin. Recording is going on, ma'am? Yes, ma'am. Recording is going on. And when we have the national anthem, everybody will stand. All the children who are sitting will please stand up for the national anthem. Alright, can you all hear me? सब खड़े होंगे नेशनल एंथम के लिए ओके tell you how we are feeling today, but yes, Independence Day is very important to all of us as we have got independence and so many people have died because of this. और ये एक हमारे लिए बहुत बड़ा गर्व की बात है कि हम आज अपने इंडिपेंडेंट कंट्री में हैं. एंड ऑलवेज रिमेंबर, ये जो हमें आज़ादी मिली है, दिस इज नॉट ईजी थिंग वी हैव गॉट. सो मैनी पीपल हैव डाइड, सो मैनी पीपल हैव फॉट फॉर अवर कंट्री. So the thing is, we have got the freedom because of by knowing a fact ki hame freedom of speech hai, hame freedom of equality hai, hame freedom of religion hai, everything is there. But the point is, jo sabse zyada important hai, that we have to be a good human being. Jo sabse zyada important hai aaj ke time mein, wo aapko ek human being acha hona hai. Aur uske saath you have to be good human being means like you have to be good citizen of the country. If you are a good citizen, then you have to be a good person also. A good person, aap logo ke liye, obviously you have to be good student. Because aap log future ho.
of the country, of the nation. So the point is, whatever is given to you is not a free to you. ये आपको utilize करना है, अपना platform utilize करना है, आगे अच्छा पढ़ना है, और अच्छे पढ़ेंगे तो आप अपनी family को भी अच्छा कर सकते हैं, आप अपनी society को भी अच्छा कर सकते हैं. And again, definitely the school is also a platform given to you so that you can extend yourself. तो अभी the point is कि हमें अभी आपकी classes भी चल रही हैं, online classes चल रही हैं, online sessions चल रहे हैं, और जिसे आप लोग बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं. But yes, कुछ lacunas हैं जो हम लोग slowly, gradually we are working on. Teachers are really performing really up to the mark. बहुत अच्छा काम कर रहे हैं teachers आपके, बहुत मेहनत कर रहे हैं हम लोग इस चीज़ को लाने के लिए आपके साथ. Exams आपके हो रहे हैं, you are performing good in exams because हमने result भी देखा है. जो बच्चे कम कर रहे हैं, just the only thing is कि उनको बच्चों को और अच्छा performance करना है और उनको और अच्छी मेहनत करनी है. बेटा, this is the time which is given to you. आप घर पे बैठे हो, आपके पास 24 hours हैं पढ़ने के लिए. तो यूटिलाइज दैट टाइम. डोंट थिंक दिस इज अ पार्टी टाइम फॉर यू और अपना एंजॉयमेंट करें आप लोग. आपके पास 24 आवर्स गए दिए हुए हैं फॉर स्टडी, फॉर बीइंग विद योर फैमिली. आप अपने मम्मी पापा के साथ हो, अपना टाइम आप स्पेंड कर रहे हो मम्मा पापा के साथ. तो यूटिलाइज दैट टाइम इनटू अ पॉजिटिव डायरेक्शन. पढ़ाई करिए, अपनी एक्टिविटीज करिए, अपने आप को फिजिकली स्ट्रेंथन कीजिए. आप घर पे भी एक्टिविटीज बहुत सारी कर सकते हैं. टीवी नहीं देखना है, बिकॉज हमें जो ज्यादातर सुनाई दे रही है प्रॉब्लम्स बच्चों के साथ वो यही है दैट दे आर वॉचिंग टीवीज अगेन एंड अगेन. तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपना टाइम टेबल मेंटेन कीजिए जैसा आप स्कूल में करते हैं. हम लोग आपकी क्लासेस ले रहे हैं एंड मोस्ट प्रोबेबली आपके साथ एक और न्यू ऐप ऐड होने वाला है इन जस्ट आफ्टर 1 or 2 days, जिससे कि आपकी क्लासेस भी ऑनलाइन हमें आपको बेटर रहेंगी और हम आपकी अटेंडेंस भी प्रॉपर ले पाएंगे. क्योंकि अभी प्रॉब्लम ये आती है जब मैम लोग क्लासेस लेते हैं तो आप लोगों का हमें अटेंडेंस क्लियर नहीं हो पाती है कि कौन बच्चा कितनी देर के लिए क्लासेस ले रहा है. तो आप लोगों की उसके थ्रू अटेंडेंस होगी और आप लोग अपना प्रॉब्लम्स भी उसमें शेयर कर सकते हैं, डिस्कशंस भी कर सकते हैं टीचर्स के साथ. क्योंकि आपके टीचर्स आर वर्किंग वेरी हार्ड, यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट टीचर्स आर फेसिंग दीज टाइप ऑफ थिंग्स और आप लोग भी ये फेस कर रहे हैं. बट द पॉइंट इज वी हैव टू यूटिलाइज एट द मैक्सिमम टू इट. यस, देयर आर द लैकुनास, देयर आर द प्रॉब्लम्स विच आर हैपनिंग, बट वो प्रॉब्लम्स हम कम कर सकते हैं. स्कूल इज देयर फॉर यू टू सपोर्ट यू. और वी विश यू ऑल द बेस्ट. और हम लोग आज आप लोगों को बहुत मिस कर रहे हैं इन द स्कूल. अभी आपने मैम को देखा, इतने इमोशनल होके शी वॉज टॉकिंग टू यू, वो बोल भी नहीं पाए बिकॉज हम लोग आज आप लोगों को बहुत मिस कर रहे हैं यहाँ पे. बट नेवर द लेस आप लोग हमारे साथ हो. योर ब्लेसिंग, योर फैमिली इज विद अस, वी आर विद यू. तो ऑल द गुड ब्लेसिंग्स टू योर फैमिली एंड टू यू. एंड कीप चेयरिंग योर सेल्फ एंड जय हिंद, जय भारत. थैंक यू. सर ने बहुत अच्छी इम्पोर्टेंट बातें आप लोगों को बताई हैं एंड आई वुड जस्ट टेक इट अ लिटिल फर्दर फ्रॉम हियर. एंड मैं यही कहना चाहूंगी दैट वी डोंट नो द पेन. वी हैव ऑल दैट वी हैव सीन इन द मूवीज या हमने किताबों में पढ़ा है या आप लोग हिस्ट्री में पढ़ रहे हैं कि किस तरह हम लोग को आज़ादी मिली है, द वे वी हैव गॉट इंडिपेंडेंस. इट्स नॉट बीन ईजी एंड लॉट ऑफ स्टोरीज आर ऑलरेडी सेड अबाउट हाउ वी गॉट इंडिपेंडेंस एंड इट वॉज नॉट ईजी एट ऑल. हम लोग को जो मिला है दैट्स अ फ्री कंट्री, इट्स अ फ्री इंडिया. सर राइटली सेड वी हैव गॉट freedom of everything, freedom of speech, whatever we want we speak, whatever we want we do. But yahan pe ek cheez hai that we need to curb the extent to which we use something. Hum log kabhi kabhi us cheez ko misuse kar lete which is not correct. So we as educated class of people, hum aap log bacche sare pad rahe hain, we as teachers to you and you as educated children can take up one thing which is not correct in the society and then we can start correcting it. तो अगर हम ही लोग सब लोग अपनी चीज़ों को, अपने आसपास की चीज़ों को सुधारने लगे या उसको ठीक करने लगे, टेकिंग अप द इंडिपेंडेंस अपॉन अस एंड नॉट टेकिंग इट जस्ट एज अ मियर हॉलीडे एंड जस्ट हैविंग फन ऑन अ छुट्टी, वी कैन टेक अप वन थिंग व्हिच इज नॉट करेक्ट एंड स्टार्ट इम्प्रूविंग अपॉन इट. तो हमारे लिए सोसाइटी बहुत अच्छी जगह हो जाएगी वेर वी कैन स्टे एंड वी कैन ऑल ग्रो टुगेदर. सो ऑल द बेस्ट चिल्ड्रन. वी ऑफ कोर्स ऑल ऑफ अस फ्रॉम ऑल आवर स्टाफ मेंबर्स, ईच एंड एवरी पर्सन मिसेस ईच एंड एवरी चाइल्ड who's watching us through the link. But thank you for being connected with us. We'll share the screen and you'll watch the rest of the performances that the children are going to do. All right, so please stay connected with us.
Let's have our teachers be on the stage so that students can see. We just have the teachers on the stage, so you can. Let's have a small song. Yes, of course. Are you with all the teachers? And Lady Vatsalika logo. Are they very happy to see your teachers? On a chutti, we can take up one thing which is not correct and start improving upon it. So, our society will be a very good place where we can stay and we can all grow together. So, all the best, children. We, of course, all of us from all our staff members, each and every person misses each and every child who's watching us through the link. But thank you for being connected with us. We'll share the screen and you watch the rest of the performances that the children are going to do. Alright, so please stay connected with us. Let's have our teachers be on the stage so that students can see. We just have the teachers on the stage so you can. Let's have a small song. Yes, of course. With all the teachers. And Lady Vatsalika logo. Adi, Lord, be very happy to see your teachers. Maybe Aya can take it, ma'am. Aya Devi can take it. Poonam, ma'am. Poonam, Aja, tum le lo. Meenakshi, ma'am, can come on. Teachers. आपको ये भी सिखाया आपने कल सिखा दिया अच्छा ऐसे पकड़ के रखो छोड़ दो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हाउ आर यू ऑल ओके वैसे तो इमोशनली स्टार्ट हुआ था और बिल्कुल दिल से मुझे भी बहुत हर्ट भी हो रहा है और क्योंकि हमेशा जो होता था यहाँ आप लोगों का शोर होता था और हम चुप कराते कराते आप लोगों को थक जाते थे लेकिन आप कंटिन्यूसली बोलते रहते थे इंजॉय भी करते थे तो स्टार्टिंग में मैम से इमोशनली उससे स्टार्ट हुआ था देन सर ने आपको बहुत अच्छा ऐसे टिप्स भी दिए स्टडी के रिगार्डिंग दी थी और आपको आगे कैसे फ्यूचर में कैसे आपको को करना है वो सारी बातें आपको बताई मैम ने प्रिंसिपल मैम ने भी आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें भी बताई हैं और स्टडी के रिगार्डिंग भी बताई और आपके आगे फ्यूचर के बारे में भी बताया आज हम लोग आपके सामने देखिए बहुत सारे अब आप एक चीज़ देखिए बहुत सारी चाहे कितनी भी परेशानियाँ हमारे सामने आती हैं लेकिन हम हमेशा मिलकर उसका क्या करते हैं मुकाबला करते हैं हमने आज आपके सामने रूबरू होके चाहे हम फेस टू फेस नहीं आए लेकिन हम टेक्नोलॉजी के जरिए हम आपके सामने आए हैं और आप हमारे सामने आए हैं और हम आपको देख सकते हैं आप हमें देख सकते हैं और अपने इसी तरह जितने भी फेस्टिवल अभी हमारा जन्माष्टमी सेलिब्रेशन है जिसमें पेरेंट्स ने बहुत ज़्यादा हमारे साथ सहयोग किया है बहुत अच्छी अच्छी पिक्स बच्चों की भेजी है जो आप अभी देख रहे होंगे और इसके साथ साथ इंडिपेंडेंस डे को मनाने के लिए बहुत से बच्चों ने हमें स्पीचेस दी जिसमें बुशरा का बहुत अच्छा स्पीच रहा है उसको मैं थैंक यू भी कहना चाहूँगी और तथी ने भी बहुत अच्छी अपनी एक टॉपिक्स दिया है उसके लिए भी मैं थैंक यू कहना चाहूँगी और इसी तरह बेटा आपका जो सहयोग है उसके साथ साथ जो पेरेंट्स का भी हमारे साथ सहयोग है वो हमेशा उसके लिए मैं थैंक यू कहना चाहूँगी हम रिप्लाई भी दे रहे हैं बोल रहे हैं बहुत याद आ रही है स्कूल की बेटा हमें भी आपकी बहुत याद आ रही है हम मिस कर रहे हैं और गॉड से प्रे कर रहे हैं कि ये जो जितनी भी परेशानियाँ वो जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाए और दोबारा से आपका शोर सुनने के लिए हम बेताब हैं बिल्कुल हम ऐसे ही डांटते रहेंगे और आपके साथ हमेशा टच रहेंगे ठीक है और हमारी टीचर्स जो आपको मिस कर रही है देख रही है टीचर हेलो तो हम एक छोटा सा सॉन्ग मीनाक्षी मैम इधर की साइड हो आपको आप भी आगे हो जाइए थोड़ा सा आप लोग बस एक सॉन्ग सारिका मैम सब सॉन्ग गाएंगे ओके हमारे साथ सब सॉन्ग गाएंगे मैं सबको अनम्यूट कर रही हूँ सब सॉन्ग गाएंगे ओके सारिका मैम इन्हें थोड़ा सा इधर हो जाओ ना थोड़ी सी नहीं आएगी अगर कोई चीज़ नहीं करता
Oh,
हमने खाया वस्त्र जहाँ के हमने पहने वस्त्र जहाँ के हमने पहने वो है प्यारा देश हमारा वो है प्यारा देश हमारा उसकी रक्षा कौन करेगा हम करेंगे हम करेंगे उसकी रक्षा कौन करेगा हम करेंगे हम करेंगे भारत माता की जय हाथ झुकने लगे बाजाओ बंद करो हाथ दर्द कर।